हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नेचुरल टिप्स। आज मैं बता रही हूँ तुलसी पत्तों को आप सेवन करके अपने सर्दी जुकाम और बुखार सर्दी जुकाम को ठीक कर सकते हैं। तुलसी पत्तों को डेली यूज़ करने से मेमोरी याददाश्त भी ठीक रहता है। इसमें तेज़ दिमाग भी होता है, तो अपने दिमाग को तेज़ करने के लिए भी आप डेली तुलसी के पत्तों को यूज़ कर सकते हैं। आपको 3 पत्ते लेना है। 3 पत्ते सुबह शाम खाली पेट खा सकते हैं। 3 पत्ते डेली खा सकते हैं, पूरे फैमिली को खिला सकते हैं। इससे आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा, बार बार सर्दी खांसी नहीं आएगा, गले में खराश नहीं होगा और आप अपने दिमाग को भी याददाश्त को तेज़ रख सकते हैं। इसमें मुंह का दुर्गंध को भी ठीक करने में काफ़ी हेल्प करता है। इसे आप डेली यूज़ करेंगे तो मुंह में जो दुर्गंध होता है वो भी ठीक होता है, तो इसे आप डेली यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इसे खाने से मुंह का फ्रेश बढ़ जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और इसे डेली यूज़ करके अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी आप बनाकर ठीक रख सकते हैं। तो मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा ये तुलसी का पौधा मैंने लगा कर रखा है। मैं आपको ये मैंने तुलसी का पौधा उगा कर रखा है। हम लोग सारे फैमिली हम लोग तो 2-3 पत्ते या ज़्यादा पत्ते भी खाते हैं। हमारे पूरे फैमिली में हम लोग सारे यूज़ करते हैं। 3 पत्ते 4 पत्ते बहुत ज़्यादा खाते हैं। हम लोग डेली खाते हैं, सुबह शाम खाते हैं। हम लोग को सर्दी बुखार की समस्या बार बार नहीं होती है, बहुत अच्छा रहता है। एंटीबायोटिक रोग प्रतिरोधक क्षमता बना रहता है। मेरे यहाँ का ये तुलसी पौधा मैं बता रही हूँ, मैंने बहुत सारे उगा कर, ये यहाँ भी है, बहुत सारा है। ये मैंने बहुत सारा उगा कर रखा है, तो ये हम लोग डेली खाते हैं। ये बहुत अच्छा तुलसी पत्तों का चाय भी बना करके आप पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं। ये तुलसी पत्ता बहुत अच्छा रहता है, इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता बना रहता है, तो आप इसे डेली यूज़ कर सकते हैं, डेली खा सकते हैं। इसमें कोई आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, ये बहुत अच्छा रहता है। तो ये आपको ऐसा लगे कि मेरा यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। साइड में बेल आइकन आएगा, उसे भी क्लिक कीजिएगा और ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।